ये 5 के 5 पंजाबी बीटल है। 2 महीने के बच्चे हैं, वाइट आइज में, 5 के 5 वाइट आइज में। इसमें 2 फीमेल है और 3 मेल है। वाइट ब्लैक जो एक वो बकरी है और एक जो शेरा कलर में है वो एक बकरी है। बाकी 3 मेल है, 2 बकरी 3 बकरे, 2 महीने के बच्चे हैं ये। ये बकरी है। इसको हटाइए बकरे को।